लोगों को शर्म आनी चाहिए, पढ़ाई लिखाई कुछ नहीं करते बस। अरे चंपा मैं आ गया। अरे चंपा तुम बच्चों को परेशान क्यों कर रही हो? तुम्हें कोई काम धंधा नहीं है क्या? चलो तुम लोग अब सॉरी बोलो मुझे। ओए सॉरी मम्मी। सॉरी मम्मी। सॉरी चंपा, अब मैं मस्ती नहीं करूंगा। चलो इस बार मैं तुम लोगों को माफ कर देती हूँ। आज मैं ये सारा मटन खा जाऊंगी, मुझे बहुत भूख लगी है। आज ये मटन मैं किसी को नहीं दूंगी, जल्दी जल्दी खा लेती हूँ मैं। मम्मी ना आ जाए यहाँ, जल्दी खा लेती हूँ मैं। तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बाय।